मानी। फेवरेट फूड मैंगो। पेरिस। अमजद अमजद खान। सब कुछ। आई थिंक मेरा ख्याल जैसे हैं ऐसे रहना चाहिए। इमरान खान इज़ ग्रेट। जो है बादशाह उनका क्या कहना है। इकबाल। शाहरुख खान। वसीम अकरम। ये बड़े वो मुश्किल सवाल नहीं है। मेरी वाइफ भी देख रही है। उसने पढ़ाई में कहीं इंजीनियर या पढ़ाई करता कुछ भी बन सकता है। एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी अच्छे होंगे।